हेलो गाइस, मेरा नाम है विधान और आज की वीडियो में टेस्ट करेंगे ये पिगी बैंक। तो जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। ये हाथ से ही खुल गया। ये रहा हमारा पिगी बैंक कॉइंस का। अब इसकी कोई जरूरत नहीं, इसको फेंकते हैं। तो ये है हमारा पिगी बैंक। ये दिखने में ऐसा है। इसका ये दरवाजा है, ऐसे ये खुलता है इस तरीके से। ये खुल नहीं रहा। इसके अंदर से कोई बाहर आएगा और यहाँ पे ये बटन है, ऐसे इसको प्रेस करें, ऐसा आएगा आवाज के साथ। यहाँ पे चाबी है, इसको इस साइड घुमाना है। एरो दिया है यहाँ पे कुछ लिखा है, उस साइड घुमाना है। फिर जब भी आप इसके ऊपर कॉइन रखोगे तो ऐसे वो लेके चले जाएगा। देखो ये इसके अंदर से आता है, दरवाजा खोल के ऐसा आता है, कॉइन लेके चले जाता है। हम आपको अभी दिखाते हैं इसको थोड़ा। ये रखा है यहाँ पे कॉइन, देखिए। ऐसे कॉइन से लेके जाएगा, ऐसा आपको रखना है, ये लेके जाएगा। फिर जब ये काम करना बंद करेगा, बस आपको ऐसे घुमा देना है, थोड़ा टाइट होता है। इसको आप अमेज़न से खरीद सकते हो। ऐसे ये बाहर आएगा और इसके पीछे ऐसे एक है, ये किसी काम का नहीं है। और ये पीछे ऐसे, ये ऐसे खुल जाता है, ऐसे दबाने और ऐसे इस टाइप ऐसे आपको इसको घुमाना पड़ेगा और ऐसे ये खुल जाएगा। फिर आपको ऐसे करके अपने पैसे यहाँ से निकालने। देखो प्लास्टिक का बना है ये। आपको ऐसे हिला हिला के इसको करना पड़ेगा इसको। और यहाँ पे भी आपको ऐसे कुछ मिलेगा, पीछे ऐसे बटन था। और आपको यहाँ पे कुछ विंडोज देखने के लिए मिलेगी। और यहाँ पे भी ये ऐसे करेगा। काम नहीं करेगा तो आपको बस ऐसे इसको घुमा देना है। और अगर नहीं घूमेगा तो किसी बड़े की मदद लेना। अब घूमेगा। अगर कभी ये होता नहीं है तो यहाँ पे ऐसे घुमाने से वो बस आपको ऐसे कॉइन्स रखने हैं और ये लेते जाएगा। खुद ही आएगा और ले लेगा। बस आपको यहाँ पे ऐसे लेना है। 5 रुपए का सिक्का लेता हूँ, ऐसे लेके यहाँ पे रख देना है और ऐसे दबा देना है। ये और इसको अगर ये अंदर नहीं लेगा जब तक ये यहीं पे नीचे रहेगा और अंदर नहीं जाएगा, जब तक ये चालू रहेगा। ये अब आप इसको ऐसे भी डाल सकते हो अंदर, पर खराब भी हो सकते हैं इससे। और ऐसे हाथ से भी खोल सकते हो। ऐसे ये दरवाजा खुलता है और ये खुद ही बंद हो जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाय बाय।